क्वाइट लेट फॉर टू डेज वर्कआउट. इट्स 4:30 एंड वी गोना हैव अ फर्स्ट नॉट फर्स्ट मील, वी गोना हैव दिस प्री वर्कआउट एज वन बनाना एंड सम वाटर. ओके सो टुडे वी आर ट्रेनिंग आवर लेग्स एंड सम सॉर्ट ऑफ लैट्स और चेस्ट. यस्टरडे आई परफॉर्म्ड शोल्डर एंड ट्राइसेप. सो टुडे वी गोना ट्रेन आवर स्प्लिट विच इज पुश पुल स्प्लिट. सो स्प्लिट्स एंड chest, some variation and some sets of chest. You will see the video following. Bye bye. Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool. While you're breaking rules, dangerous path that I follow. Oh, go on. The texture of tea when you made it completely from milk, the cow milk is absolutely on next level. What can I say? So smooth. In just a moment, it just got cloudy. You can see. It was sunny a bit moment ago, and now it's cloudy. So usually since 4 years I am traveling to gym on my cycle. I just good enough to use a cycle for gymnasium purpose. The most tricky part. काय करतोय सास? आम्ही लेग्स घेतो. सो वी आर जस्ट एंटर चेंजिंग रूम, जिम चेंजिंग रूम, अँड वी गॉट अ गुड ऑपॉर्च्युनिटी ऑफ हॅविंग दिस लॉकर्स फॉर फ्री. आय एम सजेस्टिंग तन्मय राजे टू ऑल्सो अक्वायर वन ऑफ देम, बट ही इज स्टक ऑन हिज जिम बॅग बिकॉज ही वॉन्ट टू शो अदर्स दॅट येस ही इज कमिंग टू जिम. दॅट्स इट, दॅट्स माय लॉकर. जस्ट क्विकली ओपन दिस थिंग अँड गेट रेडी. I'm almost done with the warm up because just came here on cycle, you know that. While cycling, one fun fact I want to add it is that you are triggering your lymph nodes, so your lymphocyte just gets stronger. Okay, so no Shubham Liman today. So yes guys, let's get started with our new fitness vlog or sort of anything you call it. Okay, so I usually start with some warm up and some free exercise work wherein I stretch my glutes, hamstrings, as well as I just trigger my front quads in order to maximize my blood flow. तो इससे क्या होता है, जब भी आप सेट में आते हैं तो आपको क्रैम्प्स नहीं आता है, नहीं तो जो वाटर सप्लाई या ब्लड सप्लाई है उसकी दिक्कत या क्या बोलते हैं उसको, कमतरता नहीं ये होती है, फील नहीं होती. ओके सो ये पहले मैंने 10 किलोज़ का वार्म अप सेट लगाया, उसके बाद 20 केजीज प्रोसीडिंग विथ. सो यस, रेकमेंडेशन है कि आप बेल्ट और नी कैप या नी पैड लगा के सेट मारिए, जिससे कि स्टेबिलिटी और सेफ्टी के लिए आपको बहुत मदद मिलेगी. अभी मैंने वेट बढ़ाया है 30 kg को, सो 30-30 ऑन द ईच एंड द यस ओलंपिक बार इज वेइंग अराउंड 22-20 kg. सो यस, सो दिस इज द थिंग, लेट्स गेट स्टार्टेड. अभी मैंने जो वेट लगाया है वो 35 है 35, 20 and 15 kg प्लेट एट द ईच ऑफ इट्स साइड. सो ये पहला ही वीडियो है जिसमें मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, क्योंकि
मुझे करना था कि एक ऐसा ही नहीं कि बाबा वीडियो बनाए और पीछे गाना लगे। तो गाइज ड्यू टू कॉपीराइट रीजन यू नो दैट यू मस्ट बी हियरिंग बैकग्राउंड म्यूजिक विच इज बीइंग प्लेड इन माय जिम सो आई कट डाउन द नॉइज सो दिस इज 50-50 kg सो इट्स 120 kg सेट नाउ आई वोंट टेल यू कन्वर्टिंग इट इनटू LPS बिकॉज मोस्ट इन आर जिम इन महाराष्ट्र वेट इज यूजुअली मेजर्ड इन kg सो यू जस्ट गेट इट कन्वर्टेड इनटू LPS सो यस pretty easy weight and pretty well balanced thing so I am proceeding with 10 reps because I am also going to take 70-70 which is 160 kg set ahead of this set so that's the thing very particular set and very easy set the thing is due to lack of energy and cutting scene so I'm low on to carbs and that is why I'm not able to maximize my thing so this is the last set wherein I have set around 70-70 I think so yes 70-70 kg on the east side so 140 and 160 kg okay so it's my fifth set let's get started with this thing okay. I always prefer a spot for heavyweight in case if there is some mishap or anything so there's a spot who can yes take care of me so I have also applied those support bars for my and for my spot safety so these sets were pretty easy nothing support needed just the thing is the weight starts to unbalance at peak or at failure point okay so it should be calculative whenever you are going to perform any heavy set okay that's the thing completed very good okay so now we gonna start with the hack squat which you can see in the preceding video so friends jaise aap video mein dekh sakte ho maine ye hack squat jo hai mainly focused hamstrings pe aur glutes pe karta hai और मैंने फर्स्ट एक वार्म अप सेट ले लिया 10 किलो का वैसे ये बहुत हैवी फील होता है आई डोंट नो फॉर व्हाट रीज़न बट ये हैवी फील होता है तो मैं वेट कम लेता हूँ इसमें पहले 10-10, 20-20 एंड देन आई स्टार्ट विथ ऑन 30 आई थिंक सो मेटाबॉलिज्म ज़्यादा होने के मेटाबॉलिज्म फास्टन अप करने के कारण मैं यूजुअली फ़ैन को बंद करता हूँ जिससे पसीना ज़्यादा आता है तो कार्डियो करना कम होता है क्योंकि एट लास्ट What you are doing is you are trying to perspirate और आप sweat कर रहे हो क्यों क्योंकि आप body को body temperature maintain करना चाह रहे हो तो उसमें ही metabolism आपका bulk up हो रहा है या high up हो रहा है तो जिससे आपका in fact fat loss हो रहा है cardio burn हो रहा है cardio burn बोल रहा हूँ मैं जो calories है वो burn हो रही है okay slip of tongue sorry so यही scene है तो ये थोड़े थोड़े चीज़ है ये मैं बताता वो पीछे कुछ तो कीड़े कर रहा है क्या बोलेंगे उसको ये शुभम लिमन है ये हैमस्ट्रिंग कर्ल्स परफॉर्म कर रहा है हमारे इधर में ये ट्रेडिशनल और कन्वीनियंट मशीन है बाय द वे हायर साइड जिम में भी जिम में सीटेड जो आप फ्रंट रेजेस लेते हो लेग्स के वैसे भी मशीन आती है लेकिन ये कन्वे Srikant bro, how are you? Nice to meet you. Why are you so late?
कसला प्रॉब्लम होता? सो अभी मैंने भी हैमस्ट्रिंग कर्ल्स करना चालू कर दिया. स्टार्टेड ऑफ विथ लाइट वेट एंड देन आई स्टार्टेड कॉन्सेंट्रेटेड रेप्स. यू कैन सी एक्चुअली हाफ पैंट प्रेफर करता हूँ मैं, बट मैंने बचपन में एक कांड किया था, तो मैंने ऐसे ही, मुझे पता नहीं था, तो मैंने रेजर चढ़ा दिया था ये जो काफ्स के ऊपर, तो उससे कारण, उसके कारण जो है हेयर ग्रोथ है उसको बढ़ावा मिला और हेयर बहुत ग्रो हो गए हैं. तो वो मैं कट करके आगे के सेशन में मैं हाफ पैंट पे ये करूँगा. तो आप कैसे मसल ग्रुप पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हो इस वीडियो में सह लेना जरा. ओके, सो ये अभी फ्रंट रेजेस या फ्रंट कॉर्ड्स के कॉर्ड्स को टारगेट करता है, जिससे मैं लाइट वेट लेता हूँ. एक्चुअली ये मशीन की दिक्कत एक ही है कि ये अनबैलेंस ज़्यादा होती है, तो अगर सिंगल रॉड पुश मेथड हो तो वो ज़्यादा कन्वीनियंट है. इससे ये कैसे टारगेटेड और आइसोलेटेड सीन है, तो इसमें कैसे एक पैर ऊपर एक पैर नीचे रहता है, तो इसके कारण मैं कम वेट लेता हूँ. ट्राई टू यस, इसको आप अल्टरनेटिव ये भी ले सकते हो लंजेस, बट लंजेस मेजरली फोकस करता है हैमस्ट्रिंग्स और ज़रा ज़रा फ्रंट कॉर्ड्स पे भी आता है, बट यस दैट्स अ अल्टरनेटिव. ओके, सो स्लो एंड स्टडी कॉन्सेंट्रेटेड रेप्स. Think about the times you let me go. Falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your valley, silence breaks my heart. Turn the key. एंड ऑफकोर्स द लास्ट सेशन इज काफ मसल्स, जो कि बायलैटरल होते हैं या बाई मसल होते हैं, दो होते हैं. डब्ल्यू एक्चुअली शेप हमको चाहिए होता है, तो इसलिए हम काफ्स को ट्रेन करते हैं. इसके मेजरली थ्री टाइप्स है. एक्चुअली वो आपके लेग प्लेसमेंट के ऊपर ट्रिगर करते हैं आपके मसल. तो ये एक कन्वीनियंट मशीन है जिस पर मैं काफ्स परफॉर्म कर रहा हूँ. इससे अच्छा आप जो ये लेग एक्सटेंशन मशीन है उस पर भी परफॉर्म कर सकते हैं. वाइलेस आप जो स्क्वाट मारते हैं या असिस्टेड स्क्वाट ट्रैक एक सेट होता है जो कि आप आगे देखेंगे, उस पर भी आप ले सकते हो. तो इसमें मुझे माइंड मसल कनेक्शन इतना फील नहीं होता, मेरे जो पैर है वो उस मशीन पे ज़्यादा पेन होते. सो मेरा साइकोलॉजी ऐसा है कि मैं ज़्यादा मतलब डीप नहीं जाता फिटनेस के इसमें, तो मेरा सीन ऐसा है कि अगर आपको पेन आ रहा है तो यस यू मतलब आपने ब्रेक किया है मसल, ऐसा सीन है. तो पेन के इंटेंसिटी पे मैं वर्कआउट के सेट्स को प्रेफर करता हूँ कि देख सकते हो मैं कन्वीनियंटली वेट लगाकर एक बेंच के ऊपर पैर रखकर मैं काफ्स के मसल को ट्रेन कर रहा हूँ. ये मुझे बहुत इफेक्टिव लगता है, बहुत ही इफेक्टिव लगता है मुझे ये. अभी हम चेस्ट की ओर जाएंगे. सो स्टार्टिंग विथ सम नॉट सॉर्ट ऑफ लाइट वेट, बट यस तीन सेट मुझे परफॉर्म करने थे जस्ट ट्रिगर करने थे मुझे चेस्ट, तो मैंने ये परफॉर्म सेट ले लिए. ये 30 kg के मैक्स 12 या 15 रेप्स. आप देख सकते हो मैं मेरे हाथ को स्लाइटली मैं क्रॉस रख रहा हूँ जस्ट फॉर दैट एक्स्ट्रा माइंड मसल कनेक्शन. जो स्ट्रेट होता है उसमें दिक्कत क्या आती है, ये एक्चुअली डंबल्स जो है ये सीमेंट के है, इसके कारण इसका मास या इसका इनर्शिया है ना वो बहुत ऐसे छोटे से पॉइंट पे है, जिससे कि मसल अगर डंबल हिल गया तो वो हिल के आपके हाथ को भी लेके जाता है नीचे. यही एक दिक्कत है कन्वीनियंट या जो मेटल के डंबल होते हैं और सीमेंट के डंबल में. सो कुछ दिक्कत नहीं है वैसे, बट ये एक पॉइंट है बाबा. ये अभी 35 का मैं सेट ये कर रहा हूँ. एनर्जी डाउन होने के कारण सेट
अच्छे नहीं जा रहे, बट द थिंग वॉज आई वॉन्ट टू ट्रेन इट बिकॉज सैटरडे था तो ओके, और बाहर बारिश भी बहुत ज़ोरों से चल रही थी तो बैकग्राउंड नॉइज़ मैंने कट किया है क्योंकि म्यूज़िक लाउड था चालू इसके कारण। I am almost left with 10% and it started raining right here in Talegaon the body. एकदम तगड़ा वाला लेग वर्कआउट कंप्लीट करके आज मैं, तन्मय, श्रीकांत और शुभम लिवन अभी घर जा रहे हैं और ये भी ऐड हो गया, ये दो हमारे चैंपियन। यस बाय बाय। सो ओवरफ्लोडेड जिम, जस्ट गॉट होम एंड राइट नाउ इन तलेगांव दबाड़े देर इज नो इलेक्ट्रिसिटी एंड अनफॉर्चुनेटली इन्वर्टर इज नॉट वर्किंग वेल दिस डेज, सो उसमें बैटरी का इशू आ रहा है तो इसलिए आज टॉर्च से ही काम चलाना पड़ रहा है, वो भी टॉर्च जा रही आ रही। सो आज का वर्कआउट एकदम इंटेंस था, अभी घर आया हूँ, अभी हाथ मुंह पैर धो लूँगा, नहीं पैर नहा के ले लूँगा, फिर उसके बाद प्रोटीन शेक जो बिग मसल का है वो कंज्यूम कर दूँगा और उसके बाद आगे की दिनचर्या। तो मुझे फुल डे व्लॉग करना था बट लाइट चली गई है तो फुटेज अच्छा नहीं आएगा, तो ओके कुछ नहीं। सो यस, डिड अ प्रिटी गुड वर्कआउट, बहुत अच्छे सेट्स गए और रिकॉर्डिंग भी अच्छी आ गई। यस कॉन्सेंट्रेटेड नहीं आई क्योंकि एक तो फ़ोन का इशू था, फ़ोन ओवरहीट मारता है एक्चुअली समर सीज़न में, एंड बाय द वे ये फ़ोन 3 साल अभी पुराना हो गया तो मैं ज़्यादा भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकता। येस आई एम ट्राइंग टू डू समथिंग, जो मैं सीख गया हूँ वो मैं कम्युनिटी में स्प्रेड करना चाहता हूँ। ये पूरा जो एक्सरसाइज में जो भी मैंने बताया वो एक्सपीरियंस से बताया, कुछ भी ऐसे कन्वेंशनल या ऐसे नहीं कि बाबा कुछ बुक्स में लिखा है, जो मैंने 3 साल एक्सपीरियंस किया वही मैं शेयर कर रहा हूँ आपके साथ, उसके रिजल्ट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ ये वीडियो में, ओके दैट्स द थिंग। और यार कुछ अगर कुछ भी दिक्कत हो वीडियो क्वालिटी या कुछ साउंड व्यूंड में तो मुझे कमेंट में बताओ, मैं इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा, ज़रूर करूँगा। और अभी तक इस पॉइंट तक अगर आप वीडियो देख रहे हो तो यार थैंक यू, यार दिल से थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। बाय बाय, टेक केयर गाइज, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय। अभी 4 बज गए हैं, निकलना है मुझे जिम को, बाय बाय।